क्या आप अपने बड़े परिवार के कपड़ों की धुलाई के लिए एक बेहतरीन इक्विपमेंट की तलाश में हैं? ये शानदार LG गैजेट आपकी इस प्रॉब्लम का बेहतरीन समाधान है। शानदार डिजाइन और 9 किलोग्राम कैपेसिटी के साथ यह मशीन आपको अद्भुत वॉश क्वालिटी और बेहतरीन कंफर्ट प्रदान करती है। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। कॉम्पैक्ट डिजाइन एंड एडवांस्ड इन्वर्टर टेक्नोलॉजी। इस मशीन का शानदार मिडिल ब्लैक डिजाइन आपके घर को एक प्रीमियम लुक देता है। बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी के साथ इसमें इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव टेक्नोलॉजी दी गई है जो बिना आवाज किए शानदार परफॉर्मेंस देती है। अपनी 5 स्टार रेटिंग के कारण ये मशीन बेहतरीन एफिशिएंसी के साथ काम करती है और पानी तथा बिजली की भारी बचत करती है। इसका 1400 RPM का शक्तिशाली मोटर कपड़ों को तेजी से सुखाने में मदद करता है जिससे आपके रोजमर्रा के उपयोग में शानदार कंफर्ट मिलता है। 6 मोशन डायरेक्ट ड्राइव एंड हाइजीन स्टीम वॉश। कपड़ों की बेहतरीन देखभाल के लिए इस इक्विपमेंट में 6 मोशन डायरेक्ट ड्राइव टेक्नोलॉजी मौजूद है जो हर तरह के कपड़े के लिए अलग अलग मोशन का उपयोग करके बेजोड़ वॉश क्वालिटी देती है। इसके साथ ही इसकी उन्नत हाइजीन स्टीम वॉश टेक्नोलॉजी कपड़ों के अंदर तक जाकर 99.9% हानिकारक वायरस और एलर्जेंस को पूरी तरह से खत्म कर देती है। यह बेहतरीन सेफ्टी और शानदार क्लीनिंग आपके परिवार को बीमारियों से बचाती है और कपड़ों की ड्यूरेबिलिटी को लंबे समय तक बनाए रखती है। स्मार्ट फजी लॉजिक एंड इजी फ्रंट लोड एक्सेस। इस मशीन का शानदार फ्रंट लोड एक्सेस बड़े कपड़ों को आसानी से डालने और निकालने की सुविधा देता है। इसमें उन्नत फजी लॉजिक टेक्नोलॉजी दी गई है जो अपने स्मार्ट सेंसर्स की मदद से कपड़ों के वजन और पानी के स्तर को खुद समझकर बेहतरीन वॉश साइकिल चुनती है। इसका मजबूत स्टेनलेस स्टील ड्रम कपड़ों को सुरक्षित रखता है। ये स्मार्ट कंट्रोल और 10 साल की मोटर वारंटी आपको लंबे समय तक बेफिक्र उपयोग का शानदार अनुभव और बेहतरीन रिलायबिलिटी प्रदान करते हैं। स्मार्ट टच पैनल एंड वर्सेटाइल वॉश प्रोग्राम्स। इस बेहतरीन गैजेट को कंट्रोल करना बहुत ही आसान है। इसके शानदार टच पैनल और आसान जोक डायल की मदद से आप कॉटन, बेबी केयर और क्विक 30 जैसे 10 अलग अलग वॉश प्रोग्राम्स को अपनी जरूरत के अनुसार चुन सकते हैं। इसके पिछले हिस्से में सुरक्षित पावर कोड और पानी के पाइप की शानदार कनेक्टिविटी दी गई है। ये उन्नत इंटरफेस और बेहतरीन कंपैटिबिलिटी आपके हर तरह के कपड़ों को बेजोड़ तरीके से साफ करने में मदद करती है जिससे आपको अद्भुत कंफर्ट मिलता है। ड्यूरेबल स्टेनलेस स्टील ड्रम एंड वॉश मोशंस। मशीन के अंदर एक बेहद मजबूत और टिकाऊ स्टेनलेस स्टील ड्रम दिया गया है जो कपड़ों को बिना नुकसान पहुंचाए शानदार क्लीनिंग देता है। इसमें मौजूद 6 मोशन टेक्नोलॉजी खास तौर पर स्टेपिंग, फिल्ट्रेशन, स्क्रबिंग, टम्बल, रोलिंग और स्विंग जैसे अलग अलग तरीके से काम करती है। ये बेहतरीन तकनीक जिद्दी दागों को आसानी से निकालती है और कपड़ों को एकदम नया जैसा रखती है। ये शानदार परफॉर्मेंस और बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी आपको सबसे उत्तम और भरोसेमंद धुलाई का अनुभव प्रदान करती है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।